जी ये एक नोज़ल है, तो इसको हम डिज़ाइन किया है और इसको हम सीएनसी लेथ के ऊपर इसकी प्रोग्रामिंग करेंगे और ये पार्ट बनाएंगे। ये इसका 2D स्केच है, तो इसके अंदर भी दो डाई हैं और डिग्री है। ये इसका मॉडल है। ये इसकी हमने ऊपर से टर्निंग और कर लिया और फिनिशिंग भी कर लिया। अब हम इसका बोरिंग का साइकिल चलाएंगे। ये इसका बोरिंग का साइकिल चल रहा है और बैक साइड अभी दूसरी साइड हम बनाएंगे।